ये वो वाला एनिमे है जिसमें जाने में बहुत ज्यादा मजा आएगा। इसमें एक लड़का होता है मुकोदा नाम का, जिसको किसी दूसरी दुनिया में समन कर लिया जाता है। इसकी एबिलिटी का नाम होता है नेट सुपर, और इससे ये दूसरी दुनिया में होने के बावजूद भी जापान के सुपरमार्केट से सामान ले सकता है। और क्योंकि वो सारा सामान इस दुनिया में मिलता ही नहीं है, तो ये बहुत ज्यादा रेयर भी हो जाता है और सबको बहुत ज्यादा अच्छा भी लगता है। और फिर एक बीस्ट है फेल नाम का, जिसको इसका खाना बहुत ज्यादा बढ़िया आता है, और इसी बात पे इनकी कुछ दोस्ती टाइप भी हो जाती है। और बस इसीलिए मैं इस एनिमे में जाना चाहूंगा।